एबे पाणीपाग विभाग आसला बड़ सूचना। बंगोपसागर घनीभूत होउछि घूर्णिबलय। सारा राज्य में प्रबल वर्षा। उपकूल उत्तर समेत पश्चिम में लगी रही लगाण वर्षा। सारा राज्य को जारी होइछि हाई अलर्ट। प्रबल वर्षा थिबारु चेतावनी देला पाणीपाग केन्द्र। तेबे निश्चय जानतु आज राति केउ सब जिला मानकु प्रबल अति प्रबल वर्षा रही है। आगामी 24 घंटा मध्य आभ्यंतर समेत पश्चिम केउ जिला को सतर्क रहिबाकु एबेठारु पाणीपाग विभाग परामर्श जारी होइछि। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करनथिले एबे ही सब्सक्राइब करंतु एवं शेयर करंतु। यासो आपण मान अंचल एबर स्थिति कौन रही, वर्षा केते परिमाण रे होछि कमेंट बॉक्स रे जणाई दियंतु। भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र आसिला गुरुत्वपूर्ण सूचना। बंगोपसागर भीषण रूप नेउछि घूर्णिबलय। 24 घंटे प्रबल वर्षा नहीं सूचना देला विभाग। समस्त जिला को सतर्क रहिबाकु विभाग परामर्श। बंगोपसागर संलग्न ओडिशा और पश्चिम और उपकूल सक्रिय रही घूर्णिबलय 24 घंटे लघुचाप रे परिणत हेबो। यार प्रभाव रे आज उत्तर समेत उपकूल और पश्चिम केतेक स्थान को येलो वार्निंग सह चेतावनी दैछि विभाग। 7 रु 11 सेंटीमीटर मध्य वर्षा हेबो। तबे मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, जाजपुर, ढेंकानाल, केउझर, देवगढ़, अनुगुल, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर और बरगढ़ जिले में राति ढालिब प्रबल वर्षा। अनेक स्थान को येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। एवं तलिया अंचल जलबंदी समस्या सह पहाड़िया अंचल भूस्खलन सांगक फ्लाश फ्लड नहीं संभावना रही। यह घूर्णिबलय सक्रिय थिबारु दक्षिण ओडिशार केतेक स्थान में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा रहिबो। सेसबु जिला होछि मालकानगिरी, कोरापुट, गजपति, गंजाम, पुरी, खोर्धा, नयागढ़, कलाहांडी, कंधमाल समेत यार पार्श्ववर्ती जिला मानकरे आज देखिबा पई मिलिबो हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा। एवं कालीठू वर्षार परिमाण बढ़िबा नै सूचना दैछि विभाग। आभ्यंतर जिलार केतेक स्थान को चेतावनी सह आगामी 24 घंटा मध्य राज्यर किछि जिला को अत्यंत प्रबल वर्षा रही। कटक, ढेंकानाल, अनुगुल, बौद्ध, सोनपुर और संबलपुर जिला को सतर्क रहिबाकु पाणीपाग विभाग परामर्श। 20 सेंटीमीटर मध्य वर्षा नहीं सूचना रखिछि पाणीपाग केन्द्र। तेणु तलिया अंचल में पुणी थे जलबंदी समस्या सृष्टि होइपारे बोली सूचना दी जाइछि।